तो अस्सलाम वालेकुम गाइस, हम ये आधी रात को हमको मारो, हमको जिंदा मत छोड़ो सालो। हम कोई मंदिर का घंटा है कि कोई भी आके बजा जाता है। रात को जो है ना वो ये मारूंगा इसको मैं बार बार के बाहर लेके आऊँ। और ये देखे मेरे, मैं कंपनी की ना जूती पहनी हुई है, ठीक है। इधर जूम करके दिखाता हूँ। ये थोड़ी सी स्टाइल है, इधर ये फटी हुई नहीं है, स्टाइल है। रात भर जाए ना घर। और गाइस 3 का टाइम है, पूरा मार रोड जो है वो खाली हो चुका है। तो टेम्परेचर जो है बहुत एक मिनट की कर रहे हैं, दोबारा करो। और ये आधी रात को लेके सलाखियाँ कर रहे हैं। मैं इनको लेके आया हूँ, पानी लेने जाना था हमने, तो पानी खत्म हो गया था। तो बस समझ ले यार, ये पानी की कैन वो पकड़ो, पानी की कैन और एक बॉटल ले लो। बीते उम्र सारी उम्र बाहर शामा भी आ रही है। देखो प्योर ब्रांड दी तेरा पैलेस ब्रांड पाया होया, पैलेस ब्रांड कोंबड़ी दी लेदर आ रही मेरे कोंबड़ी दी।